यहाँ पर हम देखेंगे आरसीसी स्लैब, जिसकी थिकनेस देखेंगे कि हमारी आरसीसी स्लैब रहती है उसकी थिकनेस क्या रहेगी। थिकनेस ऑफ आरसीसी स्लैब क्या रहती है, 7.5 सेंटीमीटर, 3 इंच, 10 सेंटीमीटर, 4 इंच, 12.5 सेंटीमीटर, 5 इंच और 15 सेंटीमीटर 6 इंच। ये साइज़ है जो कि स्टैंडर्ड साइज़ है किसकी, स्लैब की।